स्वागत है आपका हमारे चैनल में प्राइम कोर मेडिकोज में, जहां पर हम अपनी डिस्कशन को कंटिन्यू रखेंगे। हियरिंग टेस्ट की जो असेसमेंट ऑफ हियरिंग है, हियरिंग टेस्ट हम पढ़ रहे थे। हमने उसमें एक टेस्ट की बात कर ली थी। कौन सा टेस्ट? ट्यूनिंग फॉर्क टेस्ट। अब एक और इंपॉर्टेंट टेस्ट की बात करेंगे जो है प्योर टोन ऑडियोमेट्री टेस्ट। इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे अच्छे से। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बात करते हैं इसकी स्टार्टिंग। इसको हम अलग से 5 हेडिंग्स में पढ़ने वाले हैं सर। तो पहली हेडिंग है हमारी इसकी रेंज ऑफ साउंड की। ठीक, पहले तो हमें पता होना चाहिए कि साउंड की रेंज क्या है। ऑडियोमेट्री एक तरह से, मेट्री मतलब मेजरमेंट, ठीक है ना, और ये ऑडियो मतलब की वॉइस, ठीक है ना। यहाँ पर हम देख रहे हैं यहाँ पर कि हम किस वॉइस पर, एक तरह से किस वॉइस पर, मतलब कि एक पर्टिकुलर वॉइस पर एसी और बीसी को हम एक तरह से डेटा बना रहे हैं यहाँ पर। अरे बस हमने चार्ट की फॉर्म में, एक ग्राफ की फॉर्म में स्टडी कर रहे हैं हम यहाँ पर। तो बात करते हैं पहले तो नॉर्मल रेंज ऑफ, जो रेंज ऑफ साउंड है उसकी हमारी थ्रेशोल्ड वैल्यू 25 तक रहती है। थ्रेशोल्ड मतलब कि जहां पर हमको सुनाई देना शुरू होता है, मतलब कि जहां पर हम सुनते हैं, तो 25 डेसिबल की वो थ्रेशोल्ड रहती है। कंफर्टेबल रेंज से होती है। सर ये एसी और बीसी क्या होता है सर? एसी और बीसी आपको पहली वीडियो में बताया गया था। एसी और बीसी एयर कंडक्शन और बोन कंडक्शन होते हैं सर, ये ठीक है ना। मैंने ऐसे कुछ डायग्राम बना के बताया था, ठीक है ना। इसके बाद ये इनर ईयर शुरू होता है, ऐसा कुछ था यहाँ पे मिस थी, मैलियस इंटरस्टेटिस थी। तो मैंने कहा था कि एयर कंडक्शन जो यहाँ से होगी, मतलब कि आवाज अगर यहाँ से सुनाई देगी तो वो एयर कंडक्शन है, और अगर ये मिडिल ईयर तक एयर कंडक्शन ही होती है, ठीक है ना, एसी। और जब यहाँ पे बोन के थ्रू मैंने कहा था स्ट्राइक करके यहाँ पर बोन पे लगाया जाएगा ट्यूनिंग फॉर्क को, तो जो वो क्या कही जाएगी, बोन कंडक्शन कही जाएगी। अरे बात समझ में। एयर कंडक्शन से हम क्या चेक करते हैं? कंडक्टिव हियरिंग लॉसेस देखते हैं, और इससे हम सेंसिटिव न्यूरल हियरिंग लॉस देखते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था मैंने पिछली वीडियो में, ठीक है। आते हैं अब इस पर, हमारे नेक्स्ट पार्ट पर, रेंज ऑफ साउंड की। कंफर्टेबल रेंज क्या होती है? 25 से 85 डेसिबल, 25 टू 85 डेसिबल्स की। इरिटेबल रेंज 85 से 90 से ज्यादा हो जाए अगर, तो इरिटेशन शुरू हो जाती है ईयर में। और पेनफुल जब 110 से भी ज्यादा हो जाती है तो पेन शुरू हो जाता है। और परफोरेशन 120 से ज्यादा होने लग जाता है। टिम्पैनिक कम्युनिटी का परफोरेशन भी होता है, इतनी ज्यादा इंटेंसिटी में, इतनी ज्यादा लाउडनेस पे। तो बात करें किसकी? रेंज ऑफ साउंड हमने कवर कर लिया है। बात करते हैं ऑडियोग्राफ की। ऑडियोग्राफ क्या होता है? ऑडियोग्राफ को पढ़ने से पहले एक बार तुम यूं देखो कि इसके जो रिप्रेजेंटेशन है वो कैसे होता है। देखो, हमको राइट कान को, हमारा राइट कान है उसको हम रेड कलर से रिप्रेजेंट करते हैं ऑडियोग्राफ पे। लेफ्ट कान को ब्लू कलर से रिप्रेजेंट करते हैं। मैंने दोनों कलर से यूज भी किया है, ठीक है ना। और राइट कान में भी एसी को तो हम ऐसे गोले गोले से जो रिप्रेजेंट करते हैं, और बीसी को ऐसे राइट की डायरेक्शन में आता है। देखो राइट की डायरेक्शन ही तो है ये मेरा राइट है और ये राइट की डायरेक्शन है। अरे बात समझ में, बीसी को राइट से रिप्रेजेंट किया। और ऐसे ही एसी में कांटे कांटे लगते हैं, और बीसी में लेफ्ट के बीसी को कैसे करते हैं? लेफ्ट साइड की तरफ जा रहे होते हैं डब्बे। अरे बात समझ, डब्बे कर रहे हैं, फिर ऐसे भी जा सकता है, ठीक है। एक ही बात है, एक ही बात है दोनों, ठीक है ना। तो ये हमने बात कर ली रिप्रेजेंटेशन की। अब इंटरप्रिटेशन कैसे होता है सर? इंटरप्रिटेशन होने से पहले एक बार आपको ग्राफ दिखाया जाएगा सर। ग्राफ कुछ ऐसा होता है। ग्राफ किसके बीच में होता है? ये लाउडनेस वर्सेस फ्रीक्वेंसी का होता है, वर्सेस फ्रीक्वेंसी का। हम फिर 25 डेसिबल को क्या मानते हैं? हमारी थ्रेशोल्ड मानते हैं। ये लाउडनेस है यहाँ पर इस वाई एक्सिस पर, और हम इस 25 डेसिबल को क्या मानते हैं? हमारी थ्रेशोल्ड वैल्यू मानते हैं सर। और यहाँ पर ये फ्रीक्वेंसीज बढ़ा बढ़ा के कराई जाती हैं, ठीक है। दो ये यहाँ से 500, 1000, 2000, 2500 ऐसे कुछ, मतलब कि 4000 इतनी कुछ में जाती है फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना। तो बात करें हम किसकी? हमारी इंटरप्रिटेशन की। तीसरा पॉइंट कवर कर रहे हैं हम अपना इंटरप्रिटेशन का, कि कब सीएचएल, कब इस ग्राफ के थ्रू हम सीएचएल को बताएंगे, कब इस ग्राफ के थ्रू एसएनएचएल बताया जाएगा, और कब इस ग्राफ के थ्रू मिक्स्ड वाला बताया जाएगा, ठीक है। ठीक है, एक तो ये बात है कि अगर तो इस 25 डेसिबल के ऊपर रहती है हियरिंग तो ये नॉर्मल हियरिंग रहती है, और इस थ्रेशोल्ड इस 25 से भी नीचे है तो वो हियरिंग लॉस के अंदर काउंट होता है। अरे बस समझ में, ठीक है सर। अब तो आप बताओ कि इंटरप्रिटेशन कैसे किया जाए इसका, ठीक है। बहुत देर हो गई, ग्राफ भी स्टडी कर लिया, इंटरप्रिटेशन देख लिया, सॉरी ऑडियोग्राफ देख लिया, ये कैसे बनता है, उसके बाद रेंज भी देख ली हमने। सीएचएल में क्या होता है सर, कि जो हमारा एसी होता है, जो हमारा एसी होता है वो मोर देन 15 डेसिबल होता है सर। और जो गैप होता है किसके बीच में? एसी और बीसी के ग्राफ के बीच में। एंड गैप जो होता है बिटवीन ग्राफ, बिटवीन ए एंड बी, एसी एंड बीसी, कितना होता है वो? 15 से 20 डेसिबल का होता है। थोड़ी सी गलती हो गई सर यहाँ पर डेटा में, है ना। गलती ये हुई है कि जो एसी होता है ये बिलो 25 डेसिबल होता है, बिलो 25 डेसिबल। और जो गैप होता है ना एसी और बीसी वाले ग्राफ के बीच में, जो गैप होता है दोनों के बीच में, वो
15 से 20 डेसिबल से ज्यादा होता है। आ रही है बात समझ में, बात आ रही है? मतलब कि जो एसी है वो 25 से कम है, बिलो 25 है इस डेसिबल से। जो ग्राफ बनेगा एसी का, देखो ऐसा कुछ, जो ग्राफ बनेगा एसी का, किससे? एसी का बनेगा जो ग्राफ, मान लो कि मैं राइट साइड को रिप्रेजेंट कर, लेफ्ट साइड को रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ब्लू से करूंगा सर, देख लो, तो जो 25 से नीचे बनेगा एसी का ग्राफ। आ रही बात समझ में? और एसी ब्लू पेन से है और ये क्या है? ये एसी है, तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे एसी को? वो भी लेफ्ट कांटे से। आ रही बात समझ में? ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है। और जो बीसी होता है, और जो गैप होता है एसी और बीसी के बीच में, वो 15 से 20 डेसिबल से ज्यादा होता है। तो ये 25 से नीचे मैंने दिखा दिया, ठीक है? तो मान लो कि कुछ कुछ गैप इतना तो हो ही जाएगा, कम से कम 15 से 20 से ज्यादा। तो यहाँ पे मान लो तुम बना दो एसी को, किसको? बीसी को। बीसी कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ऐसे। तो ये ग्राफ कुछ ऐसा नजर में आएगा, किसका? सीएचएल का। क्लियर है एकदम? ऐसा एग्जांपल दिया है मैंने, आप सिर्फ डेटा लिख रहा हूँ, इस एग्जांपल के थ्रू तुम इसका भी डेटा, मतलब कि इस एग्जांपल की मदद से तुम इनके भी ग्राफ बना सकते हो। अब इस एसएनएचएल में क्या होता है सर? एसी और बीसी दोनों के दोनों ही 25 से कम होते हैं, और जो गैप होता है ना, वो दोनों के बीच में 15 से 20 डेसिबल से कम होता है। आइए बात समझ में? ठीक है, ये बात होगी। अब मिक्सड में क्या होता है? एसी और बीसी दोनों नीचे होते हैं, लेकिन गैप जो होता है वो ज्यादा होता है 15 से 20 डेसिबल से। क्लियर है एकदम? तो ये डेटा समझ में आना चाहिए सर। ये देखो, इसको क्लियर डिफरेंशिएट कर दिया जाए कि क्या हो रहा है। सीएचएल में तो एसी जो है वो 25 से कम है, एसी तो 25 से कम है, और लेकिन जो गैप है ए और बी के बीच में, ये मोर देन 15 to 25 डेसिबल है। यही अगर मैं ग्राफ दिखाता किसका? एसएनएचएल का, तो एसी और बीसी, ये वाली लाइन जो होती ना, वो नीचे ही बनती सर। अरे बस समझे? और इनके बीच का गैप जो होता वो क्या होता? 15 से 20 डेसिबल से कम होता। क्लियर है? समझ में आ रहा है? और मिक्सड में क्या होता है? एसी और बीसी दोनों के दोनों 15 से 20 से कम होते हैं, मतलब 15 से 20 से 25 से नीचे होते हैं, 25 डेसिबल से दोनों के दोनों ग्राफ नीचे होते हैं, लेकिन गैप जो होता है वो 15 से 20 डेसिबल से ज्यादा का होता। आ रही है? क्लियर है? समझ में? ठीक है, तो क्लियर है एकदम। तो ये इंटरप्रिटेशन वाला पार्ट हो गया। अब आते हैं थ्योरेटिकल पार्ट जो है हमारा छोटा सा, ठीक है? मेन पार्ट यही था समझने का कि इसका इंटरप्रिटेशन, इसका जो ऑडियोग्राफ है उसका रिप्रेजेंटेशन कैसा है और उसका इंटरप्रिटेशन कैसा है, ठीक है? उसके बाद स्पेशल ग्राफ्स की भी बात करेंगे सर। पहले बात करते हैं एडवांटेजेस की। देखो एडवांटेजेस इसके सिंपल से हैं, तुम्हें पता चल रहा है कि ये डिफरेंशिएट कर रहा है एक तो, ठीक है? डिफरेंशिएशन अच्छा दे रहा है, ये एक तरह से डिफरेंशिएशन अच्छा दिया इसने। और मैं इसने क्या किया? सीएचएल एनएचएल, और एक तरह से इसने रिकॉर्ड बना दिया ना। हमने पिछले टेस्ट में क्या किया था? हम बीसी को कंपेयर कर रहे थे, एसी को कंपेयर कर रहे थे, बीसी एसी निकाल रहे थे, उसके बाद जब एज्यूम कर रहे थे चीजों को, यहाँ पर हमारे पास एक पर्टिकुलर ग्राफ की फॉर्म में डेटा है कि नहीं है ना? तो इसने डेटाबेस बना दिया एक तरह से, ठीक है? इसने डिफरेंशिएट करा बिटवीन सीएचएल एंड एनएचएल, एसएनएचएल को। और इसने ये भी बताया था सर कि साइड कौन सी है कान की, साइड ऑफ ईयर जो इन्वॉल्व है। मैंने ये लाल से रिप्रेजेंट किया था और लेफ्ट वाला किससे किया था? ब्लू से किया था। तो इसने एक तरह से साइड भी बताई ना कान की कौन सी इन्वॉल्व हुई है, साइड ऑफ ईयर भी बताया इसने। और एक तरह से कंफर्मेशन डायग्नोसिस दिया है इसने सर। कंफर्मेशन दिया है कि यहाँ पर सीएचएल ही होगा, यहाँ पर एसएनएचएल ही होगा, और यहाँ पर क्या होगा? मिक्स ही होगा। तो इसने डिफरेंशिएट कर दिया, रिकॉर्ड बना दिया, साइड ऑफ ईयर बता दिया, कंफर्मेशन। और ये डिग्री भी बताता है सर, डिग्री ऑफ जो हियरिंग लॉस हुआ है वो भी बताता है। तो ये 5 चीजें इसके एडवांटेजेस हैं जो हमको पता चलती हैं प्योर टू ऑडियोमेट्री से। आते हैं इसके स्पेशल ग्राफ्स पर, जो हमारा लास्ट पार्ट है सर। यहाँ पर देखो यही इंपॉर्टेंट है देखा जाए तो आखिरी में, क्योंकि देखो नॉर्मल वाला सबको पता ही रहता है, ये चीजों में कंफ्यूज होते हैं लोग, ठीक है? तो बात करते हैं कहार्ट्स नॉच की। फर्स्ट हमारा क्या है? कहार्ट्स नॉच है सर। कहार्ट्स नॉच क्या होता है? कहार्ट्स नॉच में क्या होता है? ये ग्राफ दिखा रहा हूं मैं, मान लो इस ग्राफ में ये हमारी 25 डेसिबल है और यहाँ पर फ्रीक्वेंसी होती है 2000 पे। तो 2000 की फ्रीक्वेंसी पे जो हमारी बीसी होती है, वो जारी होती है, सडनली डिप कर जाती है। आई बात समझ में? 2000 की फ्रीक्वेंसी पे सडनली डिप कर जाती है, कम हो जाती है, तो उसको बोलते हैं कहार्ट्स नॉच। और ये किस में देखने को मिलता है हमको? ओटोस्क्लेरोसिस में। ठीक है? ओटोस्क्लेरोसिस की एक फाइंडिंग मैंने पहले भी बताई थी ट्यूनिंग फॉर्क टेस्ट में, ठीक है? पिछली वीडियो में जो हमने बात की थी, जेलिस टेस्ट की बात की थी, मैंने कहा था कि वो ओनली ट्यूनिंग फॉर्क टेस्ट है जो हमको कंफर्मेटरी डायग्नोसिस दे रहा है किसका? ओटोस्क्लेरोसिस का। तो एक और पॉइंट आ गया कहार्ट्स नॉच, वो भी ओटोस्क्लेरोसिस में होता है। दूसरे पार्ट की बात करें अकाउस्टिक डिप। अकाउस्टिक डिप क्या होता है? यहां पर भी डिप ही होता है, लेकिन वो 4000 की फ्रीक्वेंसी पर होता है, और वो एसी और बीसी दोनों का होता है। यहाँ पे सिर्फ बीसी का ऐसा नहीं, ठीक है? वहां पर एसी और बीसी दोनों डिप करते हैं। अब वो किस में होता है? नॉइज इंड्यूस्ड हियरिंग लॉस। कोई ट्रॉमा हुआ है ईयर को, या फिर
ट्रॉमा कैसे होगा, मतलब कि नॉइज की वजह से, बहुत ज्यादा नॉइज थी उसकी वजह से हियरिंग लॉस हुआ है, तो अकाउस्टिक डिप देखने को मिलता है उसमें। अपवर्ड स्लोप कैसा होता है, अपवर्ड स्लोप कुछ ऐसा होता है, यहाँ पे भी ऐसे है ना, एसी और बीसी दोनों का होता है, ठीक है। अब एसी और बीसी दोनों, सब तीनों, ये दोनों तीनों किसके हैं, एसी और बीसी के, ये सिर्फ किसका है, बीसी का, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये मान लो 25 डेसिबल है, यहाँ पर ये स्लोप ऐसा दिखता है हमको, एसी और बीसी दोनों का, ठीक है ना। ये किस में देखने को मिलता है हमको, मीनियस डिसीज में, मीनियस डिसीज में, ठीक है। उसके बाद डाउनवर्ड स्लोप किस में देखने को मिलता है हमको, नॉइस इंड्यूस्ड हियरिंग लॉस में अगेन, और ऑटोस्क्लेरोसिस दोनों में, और सॉरी ऑटोटॉक्सिसिटी में, ऑटोटॉक्सिसिटी में। तो यहाँ से हमने प्योर टोन ऑडियोमेट्री को अच्छे से समझ लिया है, एक पॉइंट को, ठीक है। इन हेडिंग्स के अंदर हम कवर कर रहे हैं इसको।